तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके भी मोबाइल के अंदर आवाज़ नहीं आ रहा है, आप लोग कोई भी वीडियो को प्ले कर रहे हो, कोई भी गाना को प्ले कर रहे हो तो सुनाई नहीं दे रहा है, जबकि आपका वॉल्यूम फुल है। ठीक है, आपका वॉल्यूम भी 100% ऑन है, फिर भी आपको आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है, या फिर अगर सुनाई दे रहा है तो बहुत धीरे धीरे सुनाई दे रहा है। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग इस प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक कर सकते हो। ये वीडियो बहुत ही छोटा होने वाला है, तो आप लोग ईजिली पूरा वीडियो जरूर से देखना। आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना। ठीक है, जैसे आप लोग मोबाइल की सेटिंग को ओपन करोगे तो अब आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो कुछ लोगों को वॉल्यूम ऑन करना नहीं आता, तो मैं सबसे पहले उनको बता देता हूँ। वो लोग सिंपल सा क्या करें, सेटिंग को ऑन कर लें। सेटिंग को ऑन करने के बाद में यहाँ पर उन्हें साउंड से वाइब्रेशन की एक सेटिंग देखने को मिलेगी, सिंपल सा इस पर क्लिक कर देना है। करोगे तो अब आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, सिंपल सा इन सबको ऑन कर लेना है। तो मैं फटाफट से सारी सेटिंग को ऑन कर लेता हूँ। तो जैसे आप लोग सारी सेटिंग को ऑन कर लोगे तो अब आपके मोबाइल के अंदर आवाज़ आने लग जाएगा। अगर फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा है तो सिंपल सा आपको पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है। ठीक है, आपके मोबाइल के अंदर जो पावर बटन है उसे आपको कुछ देर तक दबा कर रखना है। उसके बाद में रिस्टार्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना और अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल के अंदर कोई भी डाटा नहीं जाएगा। सिंपल सा एक बार मोबाइल स्विच ऑफ होगा और दोबारा से स्विच ऑन हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम थी वो भी सॉल्व हो जाएगी। और आप लोग एक काम और कर सकते हो, सिंपल से आपको अपने कंट्रोल पैनल को नीचे करना है और यहाँ पर आपको एक डीएनडी का ऑप्शन दिखाई देगा। ठीक है, ये आपका ऑन हो गया होगा। ठीक है, डू नॉट डिस्टर्ब, ये आपका ऑन हो गया होगा। सिंपल से इसे ऑफ कर लेना है। जैसे आप लोग ऑफ कर लोगे तो फिर भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो बस कुछ इस तरीके से आप लोगों के भी मोबाइल के अंदर अगर आवाज़ नहीं आ रही थी तो ईजिली अपने मोबाइल के अंदर आवाज़ वापस ला सकते हो। तो बस उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।